सासू माँ? ये सासू माँ किस लड़के को किस कर रही है? तब लड़की कहती है, एक काम करती हूँ, इनकी ये हरकत रिकॉर्ड कर लेती हूँ, फिर इनके बेटे को दिखाती हूँ। फिर लड़की अपने पति को वीडियो दिखाकर कहती है, ये देखो तुम्हारी माँ इस उम्र में क्या गुल खिला रही है। तब लड़का कहता, ये सब क्या है? तभी इसकी माँ आ जाती और कहती है, सैम बेटा आज तो मजा आ गया। तब लड़की कहती है, हाँ मम्मी जी मजा तो बहुत आया होगा, क्योंकि अपने आशिक के साथ बाहर रंग रलियां जो मना कर आ रही हो। तब आंटी लड़की को थप्पड़ मार कर कहती है, तेरी हिम्मत कैसे हुई ये सब बोलने की? सैम बेटा तू कुछ बोलता क्यों नहीं है? ये क्या बकवास कर रही है? तब लड़का वीडियो दिखाकर कहता है, मम्मी ये सब क्या चल रहा है? अब आंटी ने जो बताया उसे सुनकर जरूर जाना उससे पहले। आंटी कहती है, सैम बेटा ये मेरी बहन का बेटा है, उसने मेरे पैर छुए, इसलिए आशीर्वाद के तौर पर मैंने उसका माथा चूम लिया।